हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब। आज मैं आपको बताने जा रही हूँ यूकेलिप्टस के पत्ते का काढ़ा, जो कि खांसी का रामबाण दवाई ही समझ लीजिए। ऐसे तो ये काढ़ा है, पर कैसा भी खांसी हो ये आपको तुरंत राहत देगा। और कितनी भी जमी हुई खांसी हो ये आपको कफ निकाल देगा और खांसी में आराम देगा ही। इसको मैंने कई बार आजमाया है। महंगे महंगे दवाइयों से मेरे यहाँ खांसी ठीक नहीं हो रहा था, पर इसी काढ़े से ठीक हुआ। मेरे हस्बैंड को खांसी हो गया था, वो उल्टी वॉमिटिंग हो रहा था उनको, फिर भी खांसी ठीक नहीं हो रहा था। 100 रुपये की दवाई खाए फिर भी ठीक नहीं हुआ, पर यही काढ़ा 2 दिन उन्होंने पिया, उनकी खांसी ठीक हो गई। तो ये देखिए, ये मैं बताती हूँ, ये है नीलगिरी कहते हैं इसको कई लोग, कई कहते हैं इसको यूकेलिप्टस, कहीं पे इसको सफ़ेदी कहते हैं। तो आप ये देख लीजिए कि आपके इधर इसको क्या कहते हैं। जैसे इस ये पत्ते से पेड़ से कागज़ बनता है। देखिए इंग्रेडिएंट्स, ये पत्ते 10-12 लेने हैं। 10-12 में ये मैं बना रही हूँ एक गंज पूरा फुल, क्योंकि मैं पूरे फैमिली को एक बार जब बनाती हूँ तो सभी को एक एक बार ये काढ़ा पिला ही देती हूँ, ताकि सबका खांसी ठीक ही हो जाए। एक 12-15 पत्ते में आप 4 से 5 दाना मरीच देंगे और 4 से 5 दाना लौंग, और बस इतना सा थोड़ा सा ये अदरक, इसको भी कूट देंगे। मैंने अदरक को पहले कूट लिया है, अब इन दोनों सभी को कूटना है। अब देख लीजिए, इसी में पानी डाला है मैंने ये। और अगर आप 10-12 पत्ते का बना रहे हैं तो 2 गिलास पानी डालें। ये तो मैं बहुत ज़्यादा बना रही हूँ, इसके लिए इतना सारा पानी डाला है और इतना ज़्यादा क्वांटिटी में मरीच और लौंग भी लिया है। इसको मैं अदरक को डाल देती हूँ और इसको थोड़ा कूटेंगे, पता नहीं चलता बाद में। ये देखिए, ये कूट लिया है हमने। अब इसको इसमें डाल देंगे, बस इतना ही आपका मेहनत है। अब आप इसको पकने के लिए चढ़ा देंगे। हाँ, टाइम तो लगेगा, क्योंकि ये खोल के जितना भी आप कभी भी इसका बनाए, काढ़ा का मतलब ही होता है कि 2 गिलास बना रहे हैं तो 2 गिलास पानी हमने डाला है, तो वो आधा गिलास पानी बचे तब काढ़ा तैयार होगा। उसी तरह जब ये 1/4 बच जाएगा तब ये काढ़ा तैयार होगा। तो इसके लिए 1-2 घंटे के लिए भी इसको उबलने के लिए चढ़ाएंगे। अब इसको मैं गैस में चढ़ाती हूँ, खौल जाएगा। जब काढ़ा बन के रेडी हो जाएगा तब फिर दिखाती हूँ। ये देखिए, काढ़ा बन के तैयार है। मैं इसमें डाल के आपको दिखाती हूँ, क्योंकि ये ज़्यादा क्वांटिटी में है। ऐसे बस छान लेना है और हल्का सा नमक डाल के चाय की तरह पीना है। देखा आपने कितना सरल है, और ये बहुत ही असरदार है। एक बार आप ट्राई करेंगे तो आपको ज़रूर लगेगा कि ये सभी दवाइयों से, बहुत दिनों तक दवाई लेते रहते हैं, खांसी ठीक नहीं होती है, फिर दूसरा दवाई चेंज करते हैं, तीसरा दवाई चेंज करते हैं, लेकिन एक बार ही से ही इसको पीने से आपको राहत लगेगा। अब इसको ट्राई ज़रूर करें। थैंक यू। पसंद आए तो लाइक करें, शेयर करें, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। थैंक यू।